गाइस आखिर कुत्ते इतने वफादार क्यों होते हैं? गाइस कुत्तों में भी सामान्य हार्मोन होते हैं और वह उसी रासायनिक परिवर्तन से गुजरते हैं जो मनुष्य अपने इमोशनल स्टेट्स के दौरान करते हैं। गाइस कुत्तों में भी हार्मोन ऑक्सीटोसिन होता है जिससे वह दूसरों के लिए प्यार और महसूस करने के साथ शामिल होता है और गाइस इसलिए कुत्ते इतने वफादार होते हैं। और गाइस ऐसी अमेजिंग वीडियो को देखने के लिए वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।